नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दुर्गेश कुमार। आप देख रहे हैं टेक्निकल एनालिसिस। हमारे खास एपिसोड अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप एक कंप्यूटर यूजर हैं और आप कंप्यूटर चलाते हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बड़ा ही खास होने वाला है, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं ऐसे कीबोर्ड के बारे में जो आपके लिए काफ़ी सस्ता और अच्छा कीबोर्ड होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको ये कीबोर्ड हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के दिए हुए लिंक पर मिल जाएगा और इसके जैसे तमाम एसेसरीज ऐसी होंगी जो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, चाहे वो मोबाइल का हो, चाहे वो कैमरे का हो, चाहे वो कीबोर्ड का हो, या फिर हो लैपटॉप का, या फिर हो कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का। तो आप हमारे सभी वीडियो में आप कोई ना कोई लिंक जरूर आप देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, आप वहाँ पर जा करके आप उसे परचेज़ कर सकते हैं, उस लिंक को ओपन करके परचेज़ कर सकते हैं। हो सकता है कोई ना कोई आपको बेनिफिट वहाँ पर से मिल जाए अगर कोई ऑफर चल रहा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दें कि अगर अब तक के आपने हमारे चैनल टेक्निकल एनालिसिस को सब्सक्राइब नहीं किया तो भैया देर किस बात करनी है। नीचे दिए हुए इस तरीके के लाल बटन को दबा करके हमारे चैनल टेक्निकल एनालिसिस को सब्सक्राइब कर लें। उसके बगल में आकर नोटिफिकेशन का बेल आइकन, उससे भी जरूर दबाएं ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर किया करें। नीचे दिए हुए लाइक वाले बटन को दबा करके आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए इसी तरीके के वीडियो बनाने के लिए प्रेरित होते हैं। दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, ये जो कीबोर्ड आप देख रहे हैं दोस्तों, ये कीबोर्ड आपके सामने है और आज हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और आपको बताएंगे कि यहाँ पर इसकी क्या खासियत है। दोस्तों, सबसे पहले जैसे कि आप कीबोर्ड का बॉक्स ही देख लीजिए, तो यहाँ पर जो आपको कीबोर्ड ये दिखा रहा है, तो कीबोर्ड में आपको कुछ लुक इस टाइप का लुक होगा इस कीबोर्ड का। और दोस्तों, यहाँ पर एक खास चीज़ है कि यहाँ पर जो रुपी का सिंबल है तो इसके लिए एक स्पेशल की दी गई है, जो कि आप ये देख रहे हैं कि ये कीबोर्ड पर ही रुपी का सिंबल यहाँ पर दिया हुआ है। दोस्तों, ये क्वांटम कंपनी का कीबोर्ड है और आप ये जो कीबोर्ड देख रहे हैं ये काफ़ी अच्छी कंपनी है, बहुत सस्ता और अच्छा कीबोर्ड यहाँ पर आपके लिए लेकर के आई है। दोस्तों, ये कंपनी जो है ISO सर्टिफाइड कंपनी है और इसकी हम बात करें तो ओपन करते हैं इसका कीबोर्ड को। तो दोस्तों, आपको दिखा दें कि ये जो है USB कीबोर्ड है। अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये ब्लैक कलर का जो टिक लगा हुआ है तो ये USB कीबोर्ड है, एक QHMPL कीबोर्ड है। और आपको दिखा दें यहाँ पर कि आपके सामने जो कीबोर्ड है वो कुछ इस टाइप का है। और यहाँ पर अगर आप इसके वायर की बात करें तो ये आप देख लीजिए कि इसका वायर जो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का वायर है और एकदम बेहतरीन वायर है। दोस्तों, काफ़ी लंबा वायर है और यहाँ पर जो आपको वायर इसको देखने को मिलेगा काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और इसकी USB अगर हम बात करें तो USB भी ठीक ठाक क्वालिटी की है और ये जो पोर्ट आपको देखने को मिल रहा है तो भी ठीक ठाक क्वालिटी का ही यहाँ पर दिया हुआ है पोर्ट। और दोस्तों, यहाँ पर आपको दिए हुए हैं ये कीबोर्ड के जो ये रेड बटन आप देख रहे हैं। तो दोस्तों, ये रेड बटन जो आपको दिए हुए हैं तो दोस्तों ये कुछ और नहीं है खास चीज़, इसमें ये QHMPL का लोगो यहाँ पर जो है वो आपका रेड बटन किया गया है। जी हाँ दोस्तों, आप ये रेड बटन कोई एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ पर नहीं दिखाता है, बस एक्स्ट्रा चीज़ आप जो देख रहे हैं कि जो रुपी का सिंबल है दोस्तों वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इस कीबोर्ड में। और यहाँ पर आपका ये जो की है ये रुपी के लिए यहाँ पर दी है, जो रुपी का सिंबल बनाया गया है, जो रुपी का सिंबल है वो यहाँ पर से आपको बन जाएगा। और दोस्तों, ये आपको दिखा दें कि ये कीबोर्ड आपको इस तरीके का देखने का मिलेगा। और बैक में अगर हम देखें तो बहुत ही अच्छा सा है और आपको दिखा दें कि काफ़ी पतला सा कीबोर्ड ये आपको है देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। दोस्तों, ये जी है और इसका वेट की हम बात करें तो काफ़ी लाइट वेट कीबोर्ड है और यहाँ पर काफ़ी अच्छा है। और अगर हम इसकी ग्रिपिंग की बात करें तो दोस्तों, ये आपके पीछे जो है दो दिए हुए हैं स्टैंड टाइप के और यहाँ पर आप थोड़ा सा उसको ऊपर भी कर सकते हैं। और अगर हम ग्रिप की बात करें तो उसको अगर आप टाइप करते हैं तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी ग्रिपिंग आती है और जो कि टाइपिंग के लिए बहुत ही अच्छी सुविधा देगी आपको। और सबसे अच्छी चीज़ क्या है, जो इंटर का बटन है दोस्तों, ये काफ़ी बड़ा बटन है। दोस्तों, बहुत सारे कीबोर्ड होंगे जो कि शिफ्ट के बराबर, यानी कि इतना बड़ा आपको बटन वहाँ उस कीबोर्ड में देखने को मिलेगा जो कि आपको इंटर करने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है इंटर करने में। तो यहाँ पर आपको जो इंटर का बटन दिया हुआ है ये काफ़ी बड़ा दिया गया है और ये इंटर का बटन प्रेस करने में काफ़ी आपको दिक्कत नहीं होगी और अच्छा कीबोर्ड है। यहाँ पर स्पेस बार की बात करें तो स्पेस बार भी आप दोनों तरफ से बेहतर तरीके से आप प्रेस कर सकते हैं। और कीबोर्ड का प्रेस करते हैं तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा सा फील होता है, क्योंकि कीबोर्ड इस रेंज में इससे अच्छा आपको मुझे नहीं लगता कि कोई कंपनी दे रही होगी। तो काफ़ी अच्छी है और हम कंपनी का प्रमोट नहीं कर रहे हैं कि आप इसी कंपनी का लीजिए, लेकिन इस रेंज में आपको कीबोर्ड हो सकता है देखने को ना मिले। तो दोस्तों, आपको बता देंगे इसका रेंज क्या होगा। तो ये कीबोर्ड आपको लोकल मार्केट में अगर आप परचेस करते तो 250 से 300 रुपये में आपको मिल जाएगा और हो सकता है कहीं कहीं पर आपको ये कीबोर्ड 200 रुपये तक भी मिल जाएगा। तो दोस्तों,
हो सकता है अगर आपका आउटर एरिया है तो हो सकता है वहाँ पर आपको 250 से 300 के रेंज में मिले, और अगर आप किसी बड़े शहर में रहते हैं तो आपको 200 तक, जहाँ पर आपका जो ट्रैवल का जो खर्च है वो अगर कम होगा तो हो सकता है वहाँ पर 200 से 250 के रेंज में आपको देखने को कीबोर्ड मिल जाएगा। तो दोस्तों ये कीबोर्ड आप परचेज़ कर सकते हैं और आप अपना काम कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो नम लॉक की जो कीज़ हैं वो भी काफ़ी अच्छी और अच्छे पैटर्न में दी हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा नज़दीक भी नहीं है, बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा छोटा हो, और काफ़ी अच्छी ग्रिप है टाइप करने के लिए। यहाँ पर एरो की वगैरह सब चीज़ दी हुई हैं। यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों फंक्शन की, और जो काफ़ी अच्छा पैटर्न दिया हुआ है यहाँ पर। और दोस्तों एक चीज़ और है कि यहाँ पर पहले के कीबोर्ड में कुछ जो पावर बटन दिया होता था कि जिससे आप डायरेक्ट पावर ऑफ कर सकते थे, तो वो यहाँ पर पावर बटन नहीं दिया गया है, जिससे आप पावर ऑफ नहीं कर पाएंगे डायरेक्ट कीबोर्ड से। और मल्टीमीडिया की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर मल्टीमीडिया का ऑप्शन नहीं दिया गया है, क्योंकि ये आपका नॉर्मल कीबोर्ड है, नॉर्मल टाइपिंग कीबोर्ड है, तो आपको यहाँ पर मल्टीमीडिया का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो ये कीबोर्ड अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं दोस्तों, या फिर इसके जैसा कोई और कीबोर्ड आप परचेज़ करना चाहते हैं, तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जा करके आप वो कीबोर्ड परचेज़ कर सकते हैं, और इसी टाइप के आपको कीबोर्ड देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी प्रोडक्ट आप परचेज़ करना चाहते हो तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जा करके आप परचेज़ कर सकते हैं। दोस्तों आज वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपने नई वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसा लगा? आज के इस वीडियो से आपने क्या कुछ नया देखा, क्या कुछ नया जाना? दोस्तों अगर ये कीबोर्ड आपके लिए अच्छा हो तो आप ज़रूर नीचे दिए हुए लिंक को ओपन करके आप ये परचेज़ कर सकते हैं, और ये कीबोर्ड जल्द ही आपके घर पर होगा, आपके पास होगा, और इसका यूज़ करके आप एक अच्छा कंप्यूटर चला सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को नीचे दिए हुए लाइक बटन को दबा करके वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, इससे अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो भैया देर किस बात करनी, नीचे दिए हुए इस तरीके के लाल बटन को दबा करके हमारे चैनल टेक्निकल लाइन्स को सब्सक्राइब कर ले, उसके बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन उसे भी जरूर दबाएं, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपको नई नई जानकारी हासिल होते रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपने नई वीडियो के साथ, एक नए ट्यूटोरियल के साथ, एक नए गैजेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।